Good morning, young chums. I am your trainer, Pooja. Today, I'll welcome you to the class of English grammar. And the name of the book is Grammar Glitter Odyssey of Grade 5 by Brain Root. And it's a product of Amit Publishing House. So today, we will start the chapter number 22, that is conjunctions. So let's start. Retreat. A conjunction is a word that join two word, group of words or two sentences together. Conjunction एक वो word होता है जो दो शब्दों को या फिर दो शब्दों के समूह को या फिर दो sentences को दो वाक्यों को जोड़ता है. जैसे कि example पे आ जाते हैं. My mother loves me and take cares of me. मेरी माँ मुझे प्यार करती है और मेरा बहुत ख्याल रखती है. दो वाक्य हैं, मेरी माँ मुझे बहुत प्यार करती है, मेरी माँ मेरा बहुत ख्याल रखती है. अगर आपने दोनों को जोड़ दिया तो मेरी माँ मुझे बहुत प्यार करती है और मेरा बहुत ख्याल रखती है. This dress is pretty but expensive. ये ड्रेस बहुत सुंदर है पर बहुत महंगी है. पर बट इस कंजंक्शन हेयर काइंड ऑफ कंजंक्शंस कोऑर्डिनेटिंग फॉर बट यट और सो एटसेट्रा. ऑल दीज आर कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन जो कोऑर्डिनेट करते हैं. सब कोऑर्डिनेटिंग दैट आफ्टर बिकॉज एज इफ वेयर कोरिलेट करते हैं एक दूसरे को. आइदर दिस और either this, both and as, either or neither nor. So these are some types of conjunctions which we use in our sentence. The use of conjunctions, kahan use karte hain, and kahan use hota hai. Fish swim and birds fly. Aapne kya kara? Machli tehrti hai aur chidiya birds hoti hai, wo udti hai. But birds can fly but fish cannot. Birds fly करती हैं पर fish नहीं. जहाँ opposite जाएंगे. So that we eat so that we may live. जहाँ पे आपको दो चीज़ को एक चीज़ की बात हो, एक ही उसमें बात हो रही है कि हमें क्या करते हैं, हम खाते हैं क्योंकि हमें जीना है. If we will come if the rainstorm, हम आएंगे अगर. तो we use many compound expressions and conjunction and these are known as compound conjunction. बहुत सारे expression होते हैं जो हम use करते हैं compoundedly, तो उन्हें बोलते हैं compound conjunction. In order that, on condition of, even if, provided, that, as though, in, as much as, तो यहाँ पे हम जब एक साथ करते हैं compoundedly तो होते हैं compounded conjunction. As, least, तो यहाँ पे हमारा यूज बता रखा है कहाँ कहाँ हम इन कंजंक्शन को यूज करते हैं. टास्क आ जाते हैं अपनी एक्सरसाइज पे सीधा. चूज द एप्रोप्रिएट कंजंक्शन फ्रॉम द ब्रैकेट एंड फिल द ब्लैंक्स. हरी अप डैश यू विल मिस द ट्रेन. हरी अप और यू विल मिस द ट्रेन. जल्दी उठो नहीं तो आप ट्रेन को मिस कर दोगे. It was Sunday, dash the school was closed. It was Sunday, आज क्या है, आज Sunday है, इसलिए, so the school was closed. They helped me, dash a rich person, as a rich person, उन्होंने मेरी मदद करी, कैसे एक अमीर आदमी की तरह. Rupa is tall, but thin, opposite में बात हो रही है, but thin. He did not study properly, dash he failed, therefore he failed. वो अच्छी तरह नहीं पढ़ा इसीलिए. Therefore आ जाएगा. Write fast, dash you will not complete your question paper. Write fast, जल्दी लिखो नहीं तो, or you will not complete your question paper. You must be polite, dash no one will like you. You must be polite, otherwise, नहीं तो तुम्हें कोई भी पसंद नहीं करेगा. तो आपको रीड करना है और देखना है कि यहाँ पे कौन सी कंजंक्शन हमें यूज़ करनी है. Join these sentences
with the help of conjunctions given in the bracket. You have to join these statements with the help of conjunction. हमें कुछ conjunction दिए गए हैं, हमको उनकी help से we have to join these statements. We saw Mini in the science lab. We saw Jasleen in the science lab. और हमारा conjunction कौन सा है? And. कैसे use करेंगे? हमें join करना है. We saw Mini in the science lab. Sorry. And. Jasleen in the science lab. No. इसको कैसे use करेंगे? We saw Mini and. यहाँ पे आ जाएगा, दोनों नाउंस के बीच में आ जाएगी वी सॉ मिनी एंड जसलीन इन द साइंस लैब. हमने मिनी और जसलीन को साइंस लैब में देखा. मिताली सिंग्स वेल, शी डज नॉट पार्टिसिपेट. मिताली सिंग्स वेल दो शी डज नॉट पार्टिसिपेट. आई कैन ऑफर यू टी, आई कैन ऑफर यू कॉफी. I can offer you tea or coffee. I can offer you tea or coffee. It is very hot here in June, but it rains in July. पूरा स्टेटमेंट ऐसे ही रहेगा, ऐड हो जाएगा बीच में but. It is very hot here in June, but it rains in July. गर्मी में, जून में बहुत गर्मी रहती है, पर जुलाई में यहाँ पे क्या होता है, बारिश होती है. तो लाइक दिस फ्रेंड्स, यू हैव टू जॉइन टू सेंटेंसेस और टू वर्ड्स ओनली विद द हेल्प ऑफ कंजंक्शन. जॉइन द पेयर ऑफ सेंटेंसेस यूजिंग एज वेल एज आइदर नीदर और नॉट. नॉट ओनली ही लॉस्ट हिज लगेज, ही लॉस्ट हिज टिकट. He lost his luggage as well as, यहाँ पे आ जाएगा as well as his ticket. उसने अपना सामान और अपनी टिकट खो दी as well as his luggage. You must obey the rules. You must leave the school. You must obey the rule or either leave the school. या तो rules follow करो या फिर स्कूल छोड़ दो. यू मस्ट ऑबे द रूल्स आइदर लीव द स्कूल. एक चीज करनी पड़ेगी. द ओल्ड वुमेन कैन नॉट सी, द ओल्ड वुमेन कैन नॉट हियर. द ओल्ड वुमेन कैन नॉट सी एंड हियर. द ओल्ड वुमेन कैन नॉट सी एंड हियर. तो ऐसे ही आपको क्या करना है कि रीड करना है और देखना है कि यहाँ पे कौन सा कंजंक्शन परफेक्टली फिट होता है और आपको उसको यहाँ पे लगाना है. सो दीज स्टेटमेंट्स और दीज सेंटेंसेज आई विल लेफ्ट फॉर यू. यू हैव टू डन दिस इन योर नोटबुक एज एन होमवर्क. सो आई होप आपको समझ आया होगा कि कंजंक्शन क्या होती हैं. सो दिस एक्सरसाइज यू विल डू इन होमवर्क. आई विल सॉल्व वन फॉर यू. So this is a letter, I think. Dear Vaishali, I heard from mother that you are taking part in the annual quiz competition at school as you are the youngest quizzer competition. यहाँ पे हम लिखेंगे as. You are the youngest quizzer in the competition. All eyes will be on you. जैसे कि तुम as you read the newspaper daily, you will be prepared for the current affairs. तो जैसे कि तुम रोज newspaper पढ़ती हो तो तुम current affair के लिए prepare हो जाओगी. It will be good if you can hear a few general knowledge books and magazine. दो words को जोड़ेंगे कि अच्छा रहेगा अगर तुम कुछ general knowledge की books और magazines को पढ़ लो. तो ऐसे ही आपको देखना है, सेंटेंस को पूरा पढ़ना है कि कौन सा, कहाँ पे आपको सिर्फ वर्ड्स ज्वाइन करने हैं, कहाँ पे आपको पूरा सेंटेंस ज्वाइन करना है और आपको इसमें क्या करना है, कंजंक्शन लगाने हैं. यू हैव टू मंथ्स टू प्रिपेयर फॉर द क्यूज, सो डू नॉट लीव एनीथिंग फॉर द लास्ट वीक. और अब जो टू रिमेनिंग है उसे आप सॉल्व करें. सो आई होप आपको ये समझ आया होगा कि हमको कंजंक्शन कैसे और कहाँ लगाने. हमको देखना है कि वेयर वी आर जॉइनिंग द स्टेटमेंट्स, वेयर वी आर जॉइनिंग द सेंटेंसेज एंड वेयर वी आर जॉइनिंग ओनली द वर्ड्स. कहाँ सिर्फ हम शब्दों को, कहाँ हम शब्दों के समूह को या फिर कहाँ हम पूरे वाक्यों को जोड़ रहे हैं और वहाँ पर कौन सा कंजंक्शन फिट बैठता है. तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.